एक तोती की प्यारी सी बेटी थी। नाम था गुलनार। एक दिन तोती ने ऐलान किया, गुलनार की शादी है। जंगल में खुशी की लहर दौड़ गई। मैना ने गाना गाया, मोर ने नाच दिखाया और खरगोश ने मिठाइयाँ बांटी। दूल्हा एक खूबसूरत तोता था जो सुनहरी पंखों वाला था। सब जानवर आए, खूब खुशी मनाई और यूं गुलनार की शादी धूमधाम से हो गई। जंगल में आज भी इस खुशी का जिक्र होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, अमेजिंग स्टोरी फॉर किड्स को सब्सक्राइब करते हैं ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको पहुंचे।